मिलिए सेक्रेटरी बर्ड से, जो सवाना के मैदान में पाए जाते हैं। इनके ऊपर का शरीर किसी ईगल जैसे और पैर ऑस्ट्रिच के जैसे लंबे लंबे होते हैं। साथ ही ये पक्षियां 130 सेंटीमीटर ऊंचे और 4 किलो तक वजनी हो सकते हैं। और ये सेक्रेटरी बर्ड्स अपने शिकार पर एक किक से लगभग 20 किलो तक फोर्स लगा सकते हैं। और पूरे एनिमल किंगडम में इनकी किक की स्पीड सबसे ज्यादा होती है, यही करीब 15 मिलीसेकंड के आसपास। कंपैरिजन के लिए ये आपके पलक झपकाने से भी ज्यादा तेज है। यहाँ तक कि सबसे फास्ट रिएक्शन टाइम माने जाने वाले बिल्ली से भी फास्ट है इनकी किक। और ये सेक्रेटरी बर्ड्स जहरीले सांपों के साथ साथ मैमल्स और रेप्टाइल्स को भी अपने किक से मार के खा जाते हैं। और इसी डेडली ब्यूटी के कॉम्बिनेशन की वजह से इन्हें किलर क्वीन भी कहा जाता है।